लास्ट आज हम करके दिखाते हैं आपको ब्रेक क्लीनर यूज कि हम कैसे करते हैं सर। और थोड़ी सी रिंस कर दी, यार देखना नीचे ब्रेक डस्ट जैसे निकलती है, देखो ब्लैक ब्लैक निकल रही है जैसे। हो गया है थोड़ा, तो ये है अपना आयरन फॉल आउट रिमूवर। इसका एक्चुअली ये ख़राब हो गया है तो मैंने ना छोटी बॉटल में डाला हुआ है, बट द लिक्विड इज सेम फ्रॉम 10 सेंटीमीटर का डिस्टेंस। यू कैन ऑलरेडी सी थिंग्स टर्निंग येलो। उसके बाद टेक योर ब्रश, कैलिपर फर्स्ट, मैं रिंस करूँगा और आप पर्पल कंटेंट अगर नोटिस कर सकते हो तो आप नोटिस करोगे। तो ये व्हील क्लीनर है, एक मैंने ये मंगवा रखा है, तो मैं इसको, इट इज़ लाइक अ सोप, तो इसको मैं ऊपर स्प्रे करता हूँ पूरा। ठीक है, मैं ये ब्रश यूज़ करता हूँ, ये अमेज़ॉन से मंगवाया हुआ है। इसमें मैं ये, इसके अंदर कार शैम्पू डाला हुआ है मैंने, तो कार शैम्पू को 2 बार डाला और टायर। उसके बाद अपने एलॉय को आप साफ़ कर सकते हैं माइक्रोफाइबर टॉवल से। ये आप देख पा रहे होंगे अभी कि रोटर्स पर रस्ट आ गई है एंड इट्स प्रीटी बैड, बट डोंट वरी, दिस इज़ कम्प्लीटली नॉर्मल। आपने अभी जो ब्रेक डस्ट की लेयर है उसको हटाया है, तो आयरन कंटामिनेंट्स हट के नीचे की लेयर बाहर आ गई है। तो ये देख लो गाइस, मैंने अभी 2 किलोमीटर, 1 किलोमीटर भी नहीं चलाई कार, मतलब थोड़ी सी ब्रेक मारी है, और ये सारी जो लेयर थी रस्ट की वो ऊपर नीचे हर जगह से हट गई है। और ध्यान रखना गाइस, जैसे अभी व्हील है, वो रोटर है जिसको डिस्क कहते हैं, और ये कैलिपर है, पैड है ये। अभी मैंने स्प्रे मारा था, चलो, तो जो रोटर और पैड के बीच में ना थोड़ी सी इतनी सी जगह होती है, वहाँ पे डस्ट अटक के ब्रेक मार के आवाज़ करती है। तो मेक श्योर आप जब स्प्रे मारोगे ना तो वो इस एरिया में भी मारो, ताकि वो जो डस्ट बीच में फंसी होती है जो आवाज़ करती है वो मेल्ट हो जाए।